अस्सलामुअलैकुम। आज मैं लाया हूँ आप लोगों के लिए इस वीडियो में फ्री सेटअप बॉक्स। तो चलिए आप पहले इसे देख लीजिए, उसके बाद फिर मैं बताऊँगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो ये DTH मेरे पास लेके आया और इसमें बताया कि इसमें, तो चलिए यहाँ पर देख लीजिए, आप लोगों को दिखाई भी दे रहा है और आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी, लेकिन इसमें आवाज़ बिल्कुल नहीं है और ये फ़ॉल्ट आवाज़ के लिए ही लाया गया है। तो इस फ़ॉल्ट को हम लोग किस तरह से सॉल्व करते हैं और अभी किस तरह से करेंगे, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि समझने में आसानी हो। बहुत लोग ऐसा भी करते हैं कि थोड़ा सा देख लिए, थोड़ा सा भगा दिए, और कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम भगाते हैं तो जो मेन पॉइंट होता है वो भी निकल जाता है। तो ऐसा बिल्कुल ना करें, शुरू से लास्ट तक वीडियो को देखें ताकि बिल्कुल आसानी के साथ समझ में आए और इस फॉल्ट को हम लोग सॉल्व कर सकें। तो इसमें आवाज़ नहीं है तो मेरे ख़्याल से इसमें 4558 नंबर का IC लगा होता है, लेकिन ये IC ख़राब है या और कहीं से प्रॉब्लम है वो तो आगे पता चलेगा। तो चलिए हम पहले यहाँ से इस मदरबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं ताकि हम अच्छी तरह से इसे साफ़ कर लें और पता चले कि फ़ॉल्ट कहाँ से है। तो चलिए लगभग यहाँ सभी नट वगैरह खुल चुका है, तो इसे हम बिल्कुल बाहर कर भी चुके हैं। तो चलिए यहाँ पर खोल के बिल्कुल हम अलग बाहर कर लेंगे ताकि समझने में भी आसानी हो। तो इसमें जहाँ वायर लगा हुआ है बिल्कुल फिर वहीं पे लगा देना है। तो यहाँ पे देखिए, पहले मैं इस IC को चेंज कर लेता हूँ। तो यही IC है 4558, जो कि ऑडियो के लिए ये फिक्स है और इसमें दूसरा कोई चीज़ कहीं से समझ में नहीं आता है कि दूसरा भी कुछ ख़राब होगा। सबसे पहले हर यूट्यूबर, हर वीडियो बनाने वाले यही करते होंगे कि सबसे पहले IC चेंज किया जाए, और अगर IC चेंज ना हो तो इसमें जो सप्लाई आती है वो आती है कहाँ से, वो चेक किया जाए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इस IC को चेंज करता हूँ। तो इस IC को बिल्कुल आराम से निकालें, क्योंकि इस IC का प्रिंट बिल्कुल नाजुक होता है। अगर उखड़ जाए तो फिर से मेहनत बढ़ सकता है, इसीलिए मेहनत बढ़ाने से पहले बिल्कुल आराम से इसे निकालना है और बिल्कुल अच्छी तरह से सोल्डिंग करना है, क्योंकि इसके आजू बाजू बिल्कुल छोटा सा रजिस्टेंट लगा हुआ होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने दूसरा IC निकाल के पहले से ही रेडी है। तो यही IC है 4558। शायद आप लोगों को अच्छी तरह से नहीं दिखा होगा, इसीलिए मैं बता देता हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो। तो इस IC के साथ साथ इसके बगल में एक कैपेसिटर लगा हुआ है 100 MFT 16 वोल्ट का। तो इसको भी हम चेंज कर देंगे, क्योंकि ये भी फटा काटा सा नज़र आ रहा है। तो इसे भी हम चेंज कर लेंगे ताकि कोई शक बाकी ना रह जाए। तो IC बिल्कुल बहुत छोटी सी है, इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। तो चलिए यहाँ पर हम सोल्डर की मदद से बिल्कुल आराम से सोल्डिंग कर लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को फिर से टेस्ट करके दिखाएंगे। तो चलिए यहाँ पर लगभग सोल्डिंग हो चुका है। तो सोल्डिंग करते समय सिर्फ 8 पिन का ध्यान रखना है, कहीं एक दूसरे से टच ना हो जाए। टच होने पर यह IC फिर से ख़राब हो सकती है, इसीलिए देखिए ये कंडेंसर, यही कैपेसिटर है
ये भी डैमेज है, इसीलिए हम इसको भी चेंज करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम फटाफट सभी चीज़ों को अच्छी तरह से बिल्कुल सेट कर लेते हैं और उसके बाद इसमें सप्लाई डालते हैं। तो चलिए यहाँ पर सभी चीज़ें जुड़ चुका है और यहाँ पे अब हम ये भी कोड लगा रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर आप लोगों को अब दिख रहा होगा, तो आप लोगों को अब यहाँ पर आवाज़ सुनाई दे रही होगी। सुबह में जो हमने चलाया था उसमें आवाज़ नहीं था, इसलिए यहाँ पर अब हम फिर से एक बार चेक कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरह से आवाज़ सुनाई दे रही होगी। तो बस इसमें फ़ॉल्ट यही था, आवाज़ नहीं थी, तो आवाज़ के लिए हमें आईसी बदलना पड़ा और आईसी बदलने के बाद ये बीमारी बिल्कुल 100% सोल्व हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी इस फॉल्ट को इस वीडियो के सहारे बिल्कुल आराम से सोल्व कर सकेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखकर बिल्कुल आराम से कर सकते हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। तो इसमें देखिए कभी कभी नो सिग्नल का प्रॉब्लम आ जाता है, क्योंकि वो अभी हम अच्छी तरह से उसको नहीं सेट किए थे, इसीलिए छोड़ रहा था। तो चलिए यहाँ पर अब हम फटाफट इसको सेट कर लेते हैं। लेकिन सेट करने से पहले मैं आपको एक बात और कहता चलूँ हर दिन की तरह, कि आप लोग अगर नए हमारे चैनल पे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे और आप लोग भी इस तरह से बिल्कुल आराम से काम कर सकें। तो चलिए एक बार फिर से आप लोगों को टेस्ट करा देते हैं लास्ट में। तो देखिए आप लोगों को सुनाई दिया होगा। तो चलिए कल फिर मिलेंगे किसी वीडियो के